बायोकेमिक सॉल्ट काली म्यूरेटिकम। काली म्यूर पोटेशियम और क्लोरीन का कॉम्बिनेशन है। इसका केमिकल नेम पोटेशियम क्लोराइड है। काली म्यूर अजलात, आसाब और खून में पाई जाती है। ये दिमागी नशोनुमा के लिए बहुत अहम है। इसकी कमी से रेशों में पानी आ जाता है, गुदूद फूल जाते हैं, खन्नाक, काली खांसी और चेचक में भी मुफीद है। इसकी खास अलामत जुबान पर सफ़ेद मैली तय है। ये नज़ला और वरम के दूसरे दर्जे में बहुत कारआमद है। बलगम और दीगर रतूबत गाढ़ी सफ़ेद और लेज़दार होती है। रतूबत बलगमी खलियों पर खुरन बनाती है जो खांसी में गाढ़ा बलगम पैदा करती है। मैदे की खराबी होने के बाइस होने वाली खांसी, इसके अलावा बावसीर, हैज़ की तकलीफ, मसाने की सोजिश में ये बहुत अच्छा काम करती है। बच्चों की इब्तिदाई फालिज और खसरा के इब्तिदाई दर्जे में भी बहुत मुफीद है। इसका मरीज ये सोचता है कि उसे कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, मीन्स कि उसे फाका करना चाहिए। मोडेलिटीज: घूंट घूंट करके पानी पीने से अलामात में कमी वाक़ई होती है। मुरगन मिर्च मसाले वाली चीज़ें खाने से अलामात में इजाफा होता है। सुबह के वक्त, दोपहर के बाद अलामात में इजाफा ज़्यादा हो जाता है। डू सब्सक्राइब टू माई चैनल फॉर मोर इंफॉर्मेशन। थैंक यू।